तो गाइज मैं हूं आदि और मेरी चैनल में आपका स्वागत है। तो गाइज आज मैं चैलेंज लेके आया हूं कि 12 घंटे किसी के साथ नहीं बातचीत करूंगा, नहीं मेरे फ्रेंड के साथ, नहीं कोई भी रिलेटिव में किसी के साथ मैं बातचीत नहीं करूंगा। और इस वीडियो में बहुत ही मजा आने वाला है गाइज, तो इस वीडियो में बने रहिए। और जिसने भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक नहीं किया, तो जल्दी से यार कर दीजिए। तो मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। तो गाइस मैं इसका दोस्त हूँ। आज उसने जो चैलेंज रखा था कि 12 घंटे किसी से बात नहीं करेगा, तो अभी वो चैलेंज स्टार्ट हो गया है। ठीक है, तो 12 घंटे तक वो किसी से बात नहीं करेगा। अगर बात करेगा तो उसको पब्लिक प्लेस में डांस करना पड़ेगा। तो ठीक है, चलो। अबे साले, जो माफ करना, मैं जो तो मिलते हैं, वो हम देखते हैं वो भाई कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं। ठीक है, तो चल तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Tied to the feeling, but it's a roller coaster in my head. So I'm holding myself on a precipice, and I've been dreaming off the ground. So I'm looking for something that's definite. I'm praying you don't let me down. It's gotta be all. It's gotta be all or nothing. 2 hours later. हेलो गाइस, ये देखो इसने सुबह से कुछ भी बोल नहीं रहा है। उसने जो चैलेंज रखा था वो उसने बिल्कुल कंप्लीट किया है। तब तक हमारे चैनल में बने रहिए। गाइस, हम दोनों को आज भूख लगी थी तो हम पिज़्ज़ा लेने के लिए आ गए। देखो अभी पिज़्ज़ा लेके जाएंगे, घर पे खाएंगे। तब तक बने रहिए हमारे चैनल पे। The next day. हेलो गाइज, गुड मॉर्निंग आप सभी को। तो यहाँ पर मेरा चैलेंज खत्म होता है। 12 हॉर्स किसी के साथ बात नहीं करने का। यार कल शूट लेना था ये, लेकिन बहुत ही नींद आ रही थी और थक गया था कल मैं, तो सो गए यार। तो आज मैं ये शूट ले रहा हूँ। और ऐसे ही वीडियो आपको पसंद है देखना, चैलेंज वीडियो, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और जल्दी से जल्दी आगे ले जाए। आप सभी को मैं अपनी फैमिली मानता हूँ, तो यार इतना तो कर दो यार। मैं मिलता हूँ आपको अगले चैलेंज वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।